निर्गुंडी। निर्गुंडी संबालू, सैफाली, सिंधुवार आदि नामों से जाना जाता है। यह रसायन लघु, रुक्ष, तिक्त, कटु, कषाय, दीपन, आम पाचन, बल्य, यकृत उत्तेजक, कृमिघ्न, शोथहर, स्मृतिवर्धक, मूत्रल एवं कासहर होती है। निर्गुंडी गर्म प्रवृत्ति की वनस्पति होने के कारण वात कफ के समस्त रोगों का काल कहलाती है, जैसे नसों में खिंचाव, नसों की अकड़न, सूजन, दर्द, कमर दर्द, जोड़ों का दर्द, जोड़ों में सूजन, हाथ पैरों के दर्द, आर्थराइटिस, सियाटिका जैसे समस्त रोगों का काल ही कहलाता है। सर्दी जुखाम, श्वास रोग, खांसी, निमोनिया आदि में भी बहुत सहायक सिद्ध होती है। शुगर, कब्ज, कृमिनाशक, गैस, अपच, खट्टी डकार, भूख की कमी, मोटापा, फैटी लीवर, जख्म आदि रोगों में भी इसका बहुत अच्छा प्रयोग है। मासिक धर्म के समय का दर्द, सूतिका के समय का दर्द यानी कि जब बच्चा पैदा होता है, प्रसव पीड़ा जो होती पैदा हो जाने के बाद की जो पीड़ा होती है, ये गंदगी गर्भाशय में रुक जाती है, उसको दूर करने के लिए, सूजन को दूर करने के लिए, अंगों का ढीलापन दूर करने के लिए इसका बहुत अच्छा उपयोग है। पानी में काम करते समय महिलाओं के हाथ पैरों में खुजली, जख्म, सूजन हो जाने में भी इसका बहुत अच्छा उपयोग है। दोस्तों, ये प्लांट अक्सर गर्म क्षेत्रों में पाया जाता है। इसके ऊपर नीले फूल होते हैं और गहरे नीले रंग के ही छोटी जामुन जैसे या चने जैसे फल लगते हैं। इसका प्रयोग हम 3 तरीक़ा से कर सकते हैं। नंबर 1, काढ़े के रूप में 50 ग्राम पत्तों को 500 ग्राम पानी में उबालें। आधा रहने पर इसको छान के रख लें। 10 से 15 ml तक प्रातः साय दिन में 2 बार सेवन करें। दूसरा, 50 ग्राम पत्तों को 200 ग्राम तिल के तेल में काले होने तक धीमी आंच पर पकाएं। जब ये पत्ते काले हो जाएं तो तेल को ठंडा करके छान कर रख लें। नंबर 3, पत्तों को छाया में सुखाकर इसका पाउडर बना लें। आधा चम्मच दिन में 2 बार गर्म पानी के साथ सेवन करें। जो तेल हमने तैयार किया है, इस तेल को चेहरे के ऊपर भी लगाया जाता है, कहीं शरीर में जख्म है वहाँ भी लगाया जाता है, और बालों की ग्रोथ के लिए, बालों को चमकीला बनाने के लिए, बालों को मजबूत करने के लिए, बालों की सफ़ेद ना होने से रोकने के लिए इस तेल की बालों की जड़ों में सप्ताह में 2 बार मालिश करें। इस वीडियो में इतना ही, शेष अगले वीडियो में जानकारी देंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।